नमकीन चिकन। अज्जा 3 अदद लीमू का रस, 2 खाने का चम्मच तेल, काली मिर्च, जीरा और साबुत धनिया। हम वजन कुटा हुआ 2 खाने का चम्मच, नमक 1.5 खाने का चम्मच या हस्बे जायका। बीस मिनट तक मसाला लगाकर रख दें। इसके बाद गोल्डन ब्राउन होने तक ग्रिल करें और वक्फे से पलटते रहें। गर्मा गर्म तेज करें। Brown tomato, like and subscribe.